بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد برادران اسلام بھائیو بزرگو دوستو پیارے بچوں اللہ تعالی ہم کو اور جمی مسلمانوں کو آج کا یہ دن بہت بہت مبارک فرمائے. اللہ نے آج کے اس دن کے اندر جو جو رحمتیں برکتیں اور جو خیر مقدر کیا ہے اللہ تعالیٰ اس میں ہم سبوں کا بڑا سے بڑا حصہ نصیب فرمائے. بزرگوں اور بھائیوں آج کا یہ دن عید کا دن ہر طرف خوشی کا دن چھوٹے بڑے بوڑھے جوان مرد عورت بچے سب خوشی کا خوشی کے ساتھ اپنے گھروں سے نکلے عیدگاہ میں پہنچتے ہیں اور عیدگاہ میں پہنچ کر اللہ کے حضور دو گانے عید ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں پر کتنا خوش ہوتا ہے اور خوشی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کا اعلان فرماتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للصائم فرحتان فرحة عند فطر وفرحة عند لقاء ربي. ایک خوشی جو دو خوشیوں میں سے ایک خوشی روزے داروں کو ملتی ہے وہ آج کے دن ملتی. اللہ کی طرف سے معافی کا اعلان ہوتا ہے, مغفرت کا اعلان ہوتا ہے, نامہ اعمال کو نئے انداز میں لکھنے کا حکم ہوتا ہے. اور دوسری خوشی جو اصل خوشی ہوگی جو اللہ کے حضور حاضر ہونے کے بعد ہم سبوں کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے گا وہ اللہ کی رضا اور جنت ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو نصیب فرمائے. بزرگوں اور بھائیوں یہ سب چیزیں ہمیں کیوں ملی؟ رمضان کیوں ملا؟ نمازیں کیوں ملی؟ دوسری چیزیں کیوں دی گئی؟ یہ اس دین کی وجہ سے ہمیں دی گئی جس دین پر عمل کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر بھی عزت عطا فرماتا ہے, آخرت میں بھی عزت دیتا ہے. جس دین پر عمل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنے گروہ میں شامل فرماتا ہے اور اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ کا گروہ ہی کامیاب ہونے والا ہے. جس دین پر عمل کرنے کے نتیجے میں ہر طرح کی بھلائی, ہر طرح کی سعادت اور ہر طرح کا خیر ہمیں نصیب ہوتا ہے. بزرگوں اور بھائیوں یہ ایسا دین اللہ نے ہمیں دیا ہے کہ جس دین کے تعلق سے اللہ کے نبی پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تھی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ کے نبی نے مکمل کر دیا تمہارے لیے اپنی نعمتوں کو تمام کر دیا اور میں تم سے دین اسلام سے راضی ہوا. اب اس دین کے اندر نہ کسی طرح کی تبدیلی ہوگی نہ کوئی کمی کی جائے گی. جس طرح سے یہ دین اللہ کے نبی دنیا میں چھوڑ کر چلے گئے اسی طرح سے آج بھی یہ دین قرآن اور حدیث کی کتابوں کے اندر موجود. ہم اس دین کے مطابق جب چلیں گے تو دنیا کے لوگ اور دنیا کے لوگوں کے سامنے ہمارا ایک مقام بلند ہوگا. اس دین کے اوپر عمل کرنے کے نتیجے میں کتنی سعادتیں ہمیں نصیب ہوتی ہیں. اس دین کے ذریعے دنیا والوں کو امن و سکون اور چین کا پیغام دیا جاتا ہے. یہ دین دنیا میں آیا ہی اس لیے ہے کہ دنیا کے اندر سے فساد کو, قتل و غارت گری کو اور لڑائی جھگڑوں کو ختم کرے. یہ دین دنیا میں اس لیے آیا ہے کہ امن و امان کو عام کرے اور بھائی چارگی کو عام کرے, محبت میل ملاپ کو عام کیا جائے. ہر طرح کے جھگڑوں سے بلند ہو کر کے, ہر طرح کے اختلافات سے ہٹ کر کے ہمیں اس دین کے مطابق جب ہم چلیں گے ہر طرح کے اختلافات سے ہٹ کر ہمیں جو ہے چلنا ہوگا. بزرگوں اور بھائیوں آج کا یہ دن ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنے دلوں کو صاف اور پاک کر لیں. اپنے بھائیوں کے تعلق سے ہمارا دل صاف اور پاک ہو, کسی طرح کی کدورتیں ہمارے دلوں کے اندر نہ ہو, کسی طرح کی بڑائی ہمارے دلوں کے اندر نہ آئے. اللہ بڑے ہیں یہ تکبیر اور یہ ترانہ گاتے ہوئے آتے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ بڑے ہیں اللہ بڑے ہیں. کوئی کسی کو بڑائی حاصل نہیں ہے, کسی کو بلندی حاصل نہیں ہے, کوئی بڑا نہیں ہو سکتا.
सकता है, सिवाय अल्लाह के कोई बड़ा नहीं है, वो एक है, अकेला है, अव्वल से है और आखिर तक उसी को रहना है, उसी का हुक्म चलेगा। इस दुनिया को उसने बनाया, आसमान को बनाया, सातों आसमान को बनाया, सातों जमीनों को बनाया, इस कायनात को बनाया, दुनिया के अंदर आने वाले इंसानों को बनाया, इंसानों के लिए दुनिया के अंदर जिंदगी गुजारने के लिए हर तरह की चीजें उसी अल्लाह ने मुहैया की है। ये चांद सूरज का निजाम जो चल रहा है अल्लाह के हुक्म से चल रहा है, किसी का इसमें दखल नहीं है। अल्लाह के जितने भी अंबिया दुनिया में आए इसी पैगाम को दुनिया में लेकर आए कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह की पहचान कराएं और ये बतलाएं कि एक अकेले अल्लाह की इबादत करो, इसी के अंदर तुम्हारी कामयाबी है। अल्लाह के आखिरी पैगंबर सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी पैगाम को दुनिया के अंदर सुना कर गए कि एक अल्लाह की इबादत करो। मैं अल्लाह का नबी बनाकर दुनिया में भेजा गया हूँ, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, मुझ पर अल्लाह की तरफ से आसमानी किताब कुरान पाक उतारी गई है, इसके मुताबिक तुम जिंदगी गुजारो, कामयाब होगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम्हारे अंदर दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, एक मेरा तरीका, तुम इसको मजबूती से थामे रहो, तुम कभी गुमराह नहीं हो सकते। बुजुर्गों और भाइयों, आज फिर हमें जरूरत है कि हम अल्लाह की किताब की तरफ रुजू करें। दुनिया के अंदर जो कुछ हो रहा है और जो चीजें हम सुनते हैं, हमें मायूस होने की जरूरत नहीं है, हमें तकलीफ महसूस करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह बड़े हैं, हमने अगर दीन के मुताबिक जिंदगी गुजारने का फैसला किया, शरीयत के हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजारने का हमने फैसला किया, फिर देखिए वक्त दूर नहीं है कि अल्लाह की कैसी मददें और कैसी रहमतें हम लोगों के साथ आती हैं। और जो मददें अल्लाह के अंबिया के साथ आई, अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ आई और बाद के अदवार में अल्लाह के नेक बंदों के साथ आई, शर्त यह है कि हम अल्लाह के इस दीन पर मजबूती से अमल पैरा होने वाले हों। शरीयत का कोई भी हुक्म हमारे सामने आए, हमें चून चरा की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। दुनिया के अंदर जो हालात हो रहे हैं, हमें इससे घबराने की जरूरत नहीं, मायूस होने की जरूरत नहीं। अल्लाह ने खुद कुरान पाक में फरमाया वला तहिनू वला तहजनू वअंतुमुल अअलून इन कुंतुम मुमिनीन, घबराहट में मुब्तला मत होना, गम न करना, तुम ही सर बुलंद रहोगे अगर तुम मोमिन रहे, अगर तुम ईमान वाले रहे। ईमान के साथ जिंदगी गुजारने की सूरत में अल्लाह का वादा है कि तुम सर बुलंद होगे, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें जेर नहीं कर सकती। हजरत सहाबा दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों के सामने गए लेकिन वो नहीं झुके, उन्होंने अल्लाह के दीन का पैगाम उनके सामने पेश किया, अल्लाह की शरीयत को उनके सामने पेश किया, अपने बौल के जरिए, अपने अमल के जरिए, अपने किरदार के जरिए, अपने अखलाक के जरिए, अपने अमाल के जरिए, फिर उन्होंने उनके दिलों को, उनके दिलों पर उन्होंने कैसे कब्जा कर लिया और उनके दिलों के वो कैसे काबिल हो गए। आज हमें भी अल्लाह के दीन की तरफ रुजू होने की जरूरत है। बुजुर्गो और भाइयों, हमारा ये मुल्क इतना प्यारा मुल्क, इस मुल्क के अंदर कितनी कौमें बसती हैं, कितने हजार साल से हम इस मुल्क के अंदर रह रहे हैं, आपस में मोहब्बत के साथ, मेल मिलाप के साथ, भाईचारगी के साथ, कोई ऊंच नीच नहीं, किसी मजहब वाले को दूसरे मजहब वाले से कोई बैर नहीं। चंद लोग अगर कुछ शरारत करते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होता कि यहाँ के पूरे लोग वैसे हैं। बुजुर्गों और भाइयों, हम अच्छी तरह से जानते हैं यहाँ की एक बहुत बड़ी तादाद, अक्सरियत बल्कि यूं कहिए 99.95% से ज्यादा लोग वो हैं जो इस मुल्क की तरक्की चाहते हैं, इस मुल्क के अंदर अमन चाहते हैं, भाईचारगी चाहते हैं, दूसरे मजाहिब वालों के साथ मोहब्बत के साथ रहना चाहते हैं। लिहाजा हमें अपने अखलाक के जरिए उनके सामने इस्लाम की तालीमात को पेश करने की जरूरत है, हमें अपने किरदार के जरिए उनके सामने इस्लामी तालीमात को पेश करने की जरूरत है। नादानी के अंदर चंद लोग अगर कुछ कर दे तो हमें इससे मायूस नहीं होना चाहिए और हमें इससे घबराना भी नहीं चाहिए। हम मुद्दतों से इस मुल्क के बाशिंदे रहे,
रहेंगे, कयामत तक हमें इस मुल्क के अंदर रहना है, अपने पूरे मिल्ली और दीनी तशख्खुस के साथ रहना है। और हमें इसकी इजाजत हमारे मुल्क का दस्तूर और कानून भी देता है, और हमारा नफ्स और हमारा दिल भी ये कहता है कि हम इसी के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। बुजुर्गों और भाइयों, मैं अपनी बात खत्म करने से पहले चंद बातें मेरे नौजवान दोस्तों से कहना चाहूंगा। नौजवानों, तुम मुस्तकबिल तुम्हारे हाथ में है, और तुम उम्मत के लिए एक उम्मीद। तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम किस तरफ अपने जो है नजरों को उठा रहे हो। अल्लाह की शरीयत जब हमारे सामने मौजूद है, हमें गैरों की तरफ नजर उठाने की जरूरत नहीं है। अल्लाह के नबी की लाई हुई शरीयत मुकम्मल शरीयत है, हमें उसके मुताबिक जिंदगी गुजारनी है। हमें अपने मुकाबिल वालों की चालों से भी वाकिफ होना है, जो जाल वो बिछा रहे हैं उन जालों के अंदर हमें नहीं फंसना है। हम समझ करके पूरी अकल के साथ, पूरे होश के साथ, अपने बड़ों के एहतराम और उनके अदब के साथ और उनकी रहनुमाई में हमें आगे बढ़ना है, अपनी भी तरक्की करना है, इस मुल्क को भी हमें तरक्की देना है। इस मुल्क को जिस तरह से हमारे आबा अजदाद ने तरक्की दी, उसी तरह से हमको भी इस मुल्क को तरक्की देना है। हम देते आए हैं, हम अपनी जिंदगियों को जब अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों के मुताबिक गुजारेंगे, फिर हमारे लिए मुस्तकबिल हमारा होगा। हमें मुतनब्बे रहने की जरूरत है, चौकन्ना रहने की जरूरत है। हमें किसी भी तरह की गलत किस्म की फिक्रों का जो शिकार नहीं होना है। जब अल्लाह के नबी का तरीका मौजूद है, फिर किस तरफ हम जाए नजर उठा रहे हैं। मैं अपने बुजुर्गों से कहूंगा, माँ बहनों से, और जो लोग साहिब औलाद हैं उनसे कहूंगा कि अल्लाह ने जो नियमत आपको दी है, औलाद की नियमत, बहुत बड़ी दौलत अल्लाह ने आपको दी है। इन औलाद के सिलसिले में अल्लाह का खौफ किया कीजिए, इसको अल्लाह की नियमत समझिए, इनकी सही तरबियत कीजिए, उनको सही रुख पर लगाइए, उनकी ऐसी निगरानी कीजिए कि उनकी हर हर चीज आपके सामने हो और आप उसको अच्छी तरह से देख रहे हैं। उनके ऊपर पूरी गहरी और जो है कड़ी निगरानी आप करें, वो गलत रास्तों पर न जाने पाए। जब आप इस तरह से अपने औलाद की तरबियत करेंगे, दीनी नहज पर उनकी तरबियत करेंगे, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की अजमत, नबी की मोहब्बत उनके दिलों में बिठाएंगे, अल्लाह का खौफ और आखिरत का खौफ उनके दिलों में बिठाएंगे, फिर ये औलाद हमारे दुनिया से जाने के बाद हमारे लिए खैर तलब करने वाले होंगी, मगफिरत तलब करने वाली होगी। हमें अपने औलाद के सिलसिले में पूरी फिक्र करनी चाहिए। बुजुर्गों और भाइयों, मेरे अजीज दोस्तों, हमें ये जानना चाहिए कि इस्लाम की तालीमात के अंदर हमें जो तालीमात दी गई है, फराइज की पूरी पाबंदी करना है। रमजान चला गया, इसका मतलब ये नहीं कि आमाल नामे बंद हो गए, नहीं। जो मेहनत रमजान में की थी, भले वो मेहनत हम रमजान के बाद नहीं करते, लेकिन फराइज के अंदर किसी तरह की कोई कोताही हमसे नहीं होनी चाहिए। हराम कामों के इर्तिकाब से हमें पूरे तौर पर बचने की जरूरत है, हराम के करीब भी नहीं जाना। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इत्तकिल महारिम तकुन अहबदन नास, अल्लाह की हराम करदा चीजों से बचो, तुम लोगों में सबसे बड़े इबादत गुजार बन गए। बुजुर्गों और भाइयों, हमें ये जानना चाहिए कि वालिदैन के साथ अच्छे सुलूक से हमारी दुनिया की तरक्की है। वालिदैन के साथ न सिर्फ अच्छा सुलूक बल्कि इनके दिलों को सुकून और इत्मीनान पहुंचाने में हमारे लिए दुनिया व आखिरत की भलाई है। और वालिदैन के साथ बुरा सुलूक करना, उनको तकलीफ पहुंचाना, या अल्लाह के किसी भी हराम करदा काम का इर्तिकाब करना, सूद लेना, सूद देना, रिश्वत देना, रिश्वत लेना, यतीमों का माल खाना, दूसरों का माल गलत तरीके से खाना, ये सब ऐसे गुनाह है कि अल्लाह तबारक व तआला इन गुनाहों के नतीजे में लोगों को जहन्नम तक पहुंचाता है। हमें आज के दिन और रमजान के पूरे महीने के अंदर हमने जहन्नम से खुलासी अल्लाह से मांगी है, तो हमें जानने की जरूरत है। हमें मामला के अंदर सबसे ज्यादा साफ और सुथरा होने चाहिए। लोगों के साथ जो भी मामला हम कर रहे हैं, वो साफ और सुथरा हो हमारा मामला। हम किसी के माल को लेकर दबाने वाले न हो,
किसी का माल हड़प करने वाले ना हो, किसी के माल को हम अपनी अपनी अपना माल समझने वाले ना हो, किसी से कर्ज लेकर के कर्जों को अदा करने की हमें फिक्र हो, हम इस सिलसिले में कोई कोताही ना करें, बड़ों का पूरा एहतमाम करें। अल्लाह ताला आज का ये दिन जो हमें दिया है, हमें अल्लाह का बे इंतहा शुक्र अदा करना चाहिए, अल्लाह से नियमतों को मांगना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबों के लिए आज का दिन बाएस से खैर बरकत और बाएस से रहमत बनाए, और आज के दिन में नाजिल किए वो तमाम चीजें अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए, और तमाम परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमाए, जो कैद बंद में पड़े हुए हैं अल्लाह ताला कैद से उन्हें नजात अता फरमाए, बीमारों को शिफा अता फरमाए, हम सबों को ईमान की सलामती अता फरमाए, हम सबों को ईमान का खात्मा नसीब फरमाए। आमीन। वासिल दावाना अलहम्दुलिल्लाह।